इलेक्ट्रिकली जिम में आपका फिर से स्वागत है। आज हम लोग बाइक और स्कूटी के जो इंडिकेटर वायरिंग होती है और बैक लाइट की वायरिंग होती है उसके बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बैटरी से स्टार्ट करते हैं। तो बैटरी में हम पॉजिटिव सप्लाई लेते हैं। ये जाता है कहाँ पे? की में जाता है, चाबी में जाता है, और चाबी के बाद वहाँ से ऑन करने पे सप्लाई पॉजिटिव हमारा निकलता है। एक जो चल जाता है ब्रेक स्विच के माध्यम से होते हुए और सेल्फ स्टार्टर स्विच के माध्यम से होते हुए स्टार्टर के पास, और दूसरा हो जाता है वो जाता है हमारा आपको एक पॉजिटिव सप्लाई यहाँ से होते हुए लेफ़्ट साइड के ब्रेक से होते हुए ये चला जाता है। आउटपुट होते हुए यहाँ से होते हुए आपको ग्रीन और येलो तार के माध्यम से बैक साइड के रेड बैक लाइट के पास चला जाता है। ठीक है। उसके बाद एक और पॉजिटिव सप्लाई जो है वो फ्लशर रिले के माध्यम से होते हुए आपको जो साइड इंडिकेटर का स्विच जो होता है, टू वे स्विच होता है, उसके माध्यम से होते हुए अगर हम लोग राइट साइड में उसको पुश करते हैं तो इधर से होते हुए ये ब्लू वायर के माध्यम से होते हुए आपको राइट साइड के फ्रंट साइड के इंडिकेटर पास चला जाता है। साथ ही साथ वहीं से भी इस टू वे स्विच से ही बैक साइड के राइट साइड इंडिकेटर के पास चला जाता है। ठीक है। अगर हम लोग इसको इधर स्विच करते हैं तो सप्लाई जो है पॉजिटिव सप्लाई जो है इस ऑरेंज कलर के जो हमारा वायर है उससे होते हुए लेफ़्ट साइड के इंडिकेटर में चला जाता है, और वहीं से आपको ये ऑरेंज वाला तार हमारा लेफ़्ट साइड के इंडिकेटर में चला जाता है बैक साइड में। अब इस दोनों चारों बॉल को जो है टोटल में 5 बॉल है, पांचों बॉल को जो नेगेटिव सप्लाई मिलता है वो ये चाबी से देखते हैं। नेगेटिव से बैटरी से आया, बैटरी से होते हुए चाबी पे गया, ऑन करने पे यहाँ पे आउटपुट निकला नेगेटिव सप्लाई, और ये इधर से होते हुए आपको ऊपर में देखते हैं दोनों बॉल के पास गया है हरा वाला तार से। ठीक है। और उसके बाद यहीं से आउटपुट में चाबी का आउटपुट से हरा वाला तार जो है बैक साइड के पीछे वाली लाइट पे कॉमन होते हुए मिल जाता है। ठीक है। इस प्रकार से हम लोग का जो है हमारा बाइक और स्कूटी का इंडिकेटर का वायरिंग होता है। आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आप लोगों का वीडियो देखने में बहुत बहुत धन्यवाद।